Hello, good morning everyone. My name is Dharmishta Bharatu. Today we are learn कला कौशल क्वेश्चन 1। नीचे दिए गए पक्षियों के नाम एवं उनकी बोली लिखिए। यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दिए गए हैं बर्ड्स के। यहाँ पर हमको फाइंड करना है और नेम राइट करना है कि वो कौन सा पक्षी है और उसकी बोली यानी कि वॉइस कैसी होती है। फर्स्ट पिक्चर से मुर्गे का है और उसकी बोली होती है कुकड़ू कु। सेकंड है मोर और उसकी बोली होती है पीहू पीहू। थर्ड पिक्चर से कबूतर का और कबूतर की बोली होती है गुटर गु। सेकंड, पशुओं के छूटे हुए अंग बनाकर पशुओं के नाम लिखिए। यहाँ पर आपको पशुओं के कुछ पिक्चर्स दिए गए हैं और कुछ ऐसे अंग हैं जो आधे अधूरे हुए हैं, यहाँ पर नहीं ड्रॉ किए गए। हमारा फर्स्ट पिक्चर से हाथी का, यहाँ पर हाथी की सूंड नहीं ड्रॉ की गई है, तो यहाँ पर हमें ये पिक्चर्स कंप्लीट करना है हाथी की सूंड ड्रॉ कर। सेकेंड पिक्चर से शेर का, तो यहाँ पर शेर की पूंछ नहीं ड्रॉ की गई है, उसकी पूंछ हमें ड्रॉ करनी है और ये पिक्चर्स को कंप्लीट करना है। थैंक यू।